चेक करें दोस्तों, कबूतर की आंख देखें। जितने भी कबूतर आपको दोस्तों दिखाऊंगा ना, इंशाल्लाह आपको पसंद आएंगे। आंख देखें, चेहरा मोहरा देखें इसका। मेन बात है इसका रिंग चेक करें, क्या बात है, आउट क्लास रिंग देखें। पॉइंट्स में बिल्कुल मुकम्मल कंप्लीट कबूतर है। अच्छा दोस्तों, ये जो कहते हैं ना मज़बूत आँख, ये होती है मज़बूत आँख, पक्की आँख। चेक करें दोस्तों आँख, ये देखें। पुतले की वाइब्रेशन चेक करें दोस्तों। ये मेल है, इसके साथ जो मैंने फ़ीमेल लगाई वो भी आपको इस वीडियो में शो करवाता हूँ। चेक करें जी, ये मैंने काटा हुआ है, पर इसके कटे हुए हैं। असल में ना थोड़े वायरस में आ गए थे कबूतर, जिस वजह से मैं काट के इनको बाहर निकालता था। लेकिन चेक करें दोस्तों, ये इसके कुंदे